दोस्तों, आज मैं आपको एक प्राचीन राम मंदिर के बारे में बताना चाहूंगी, जो कि पुणे से कुछ ही दूरी पर है। रामधारा मंदिर उनमें से एक है, जो शहर के बहुत करीब है, लेकिन शोलापुर मार्ग पर महानगर की हलचल से बहुत दूर है। यह मंदिर एक खूबसूरत झील के बीच स्थित है। टहलने या घूमने के लिए झील के चारों ओर एक पैदल मार्ग है। यहाँ के पेड़ों ने अपने चारों ओर चबूतरे बना रखे हैं, जहाँ लोग बैठकर दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। झील स्वयं साफ है और पानी में रंगीन मछलियों का दृश्य देखा जा सकता है।